कर रहे हैं आखिरकार। सुबह 6 बजे हम निकले थे, अभी कोई 3:25 हो गए। कंटिन्यूस हम चल रहे थे, अभी पहुँचे हैं कैंप साइट अपने। यहाँ पे हमारा कैंप लगा हुआ है। अभी देखते हैं फिर है कि नहीं। यहाँ पे आ गए हम कैंपिंग पे। गुड, थके आ रहे पहुँचे पर बहुत ही मज़ा है इस ट्रैक का।